बच्चे की खांसी जा ही नहीं रही। हर बार सिरप पिलाना बंद करो। ये एलर्जिक खांसी भी हो सकता है। कोल्ड 7 से 10 दिन में ठीक हो जाता है, पर अगर खांसी 3 हफ्ते से चालू है, इग्नोर मत करो। सोते ही कॉफ स्टार्ट हो रहा है, ये इसका कारण एयरवेज टाइटन हो रहा है। रनिंग, खांसी या रोना सब ट्रिगर बन सकते हैं। कॉफ के साथ अगर सीटी वाली आवाज़ आई, ये एक डेंजर साइन है। अगर नेबुलाइजेशन के बाद बहुत रिलीफ मिलता है, बिंगो, ये एलर्जिक खांसी का क्लियर सिग्नल है। अनट्रीटेड एलर्जिक खांसी सिर्फ सांस पे नहीं, स्लीप, ग्रोथ और स्कूल पे भी असर करता है।